हेलो दोस्तों, फ्लैश यूटी चैनल में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में देखेंगे कि सीपीयू में जो एसएमपीएस के पीछे फ़ैन लगा रहता है वो रनिंग कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग वॉइस क्रिएट करता है, तो उसको हम सही करेंगे। तो देखिए ये सीपीयू भी है मेरे पास एक। तो अभी मैं कभी कभी छूने पे वॉइस सही हो जाती है, कभी कभी बहुत तेज़ वॉइस आने लगती है इस फ़ैन से। डायरेक्ट इसको ये स्क्रू खोल के डायरेक्ट सीपीयू ही सीपीयू का एसएमपीएस ही निकालता हूँ मैं इसका। देखिए मैंने इसका ढक्कन निकाल लिया है एसएमपीएस का। अब यहाँ से ये फ़ैन के दो है स्क्रू, ये मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पे वायर हमें कोई डिस्कनेक्ट नहीं करने पड़ेंगे। अब देखिए ये फ़ैन ओपन हो गया। देखिए यहाँ पे ऐसा होता है, यहाँ पे काफ़ी डस्ट जमा हो जाती है, इसकी वजह से इसमें से जो लुब्रिकेशन होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे मैं फ़ैन नहीं चेंज करूँगा क्योंकि फ़ैन तो भी वर्किंग कंडीशन में है, और मैं इसमें ऑयलिंग और ग्रीसिंग करूँगा। यहाँ पे ग्रीस डालूँगा, ग्रीस इसमें से सूख चुका होगा तो इसकी वजह से, और डस्ट वगैरह साफ़ करूँगा। तो वो साफ़ करता हूँ तब ये सही चलने लगेगा। देखिए मैं अभी करता हूँ। अब मैं ब्रश से इसकी सारी डस्ट क्लीन करता हूँ। ये मैंने डस्ट क्लीन कर दी है जितनी हो सकी। अब मुझे क्या करना है, ये स्टिकर निकालना है यहाँ से। तो यहाँ किसी में पेचकस की मदद से स्टिकर निकालता हूँ। स्टिकर कहीं निकाल के यहाँ पे चिपका दिया। अब यहाँ पे एक रबर टाइप में लगा होगा, ये मुझे निकालना है। अब इसी में हमको थोड़ी सी ग्रीस या ऑयलिंग करनी है। ऑयल हमें कौन सा यूज करना है, जो घर में सिलाई मशीन सी होती है उसका ऑयल यहाँ पे 3-4 बूंद डालना है। देखिए मैं यहाँ पे 3-4 बूंद मैंने ऑयल यहाँ पे लगा दिया। और मुझे थोड़ी सी ग्रीस, वैसे आवश्यकता नहीं है ग्रीस की, लेकिन लगा देंगे आप तो सही रहेगा। तो ग्रीस कोई सी भी आप ले सकते हैं। तो मेरे पास फ़िलहाल ये ग्रीस है, यहाँ मैं थोड़ी सी ग्रीस लगा देता हूँ। ग्रीस लगाने के बाद यहाँ ऊपर कोई कपड़े से यहाँ पे साफ़ कर देना है ताकि यहाँ पे स्टिकर अच्छे से चिपक जाए। बस ये काम इतना हो गया। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस ये जो रबड़ निकाली थी वैसे ही सेटअप कर देना है, या फिर रबड़ लगा देनी है और ऊपर जो एक्सेस ऑयल है उसको पोंछ देंगे। ओके, और फिर वहाँ ऐसे ही स्टिकर लगा देते हैं। ये देखिए मैंने स्टिकर यहाँ पे लगा दिया। अब इसको टेस्ट करने की बारी है। अभी इसको वैसे ही या तो आप कस के इसको स्क्रू कस के यहाँ पे टेस्ट करें, या फिर मैं ऐसे करता हूँ। मैं यहाँ पे केबल कनेक्ट करता हूँ। आप ऐसे ओपन कंडीशन में ना करें, यहाँ पे करंट लग सकता है आपको। यहाँ पे मैंने केबल कनेक्ट कर दिया और सीपीयू को मैं ऑन करता हूँ यहाँ स्विच से। ये केबल अभी सही से कनेक्ट नहीं हुआ है, पुश करता हूँ इसको। ये शायद कनेक्ट हो गया। हाँ, सीपीयू में लाइट आ गई है। अभी देखिए थोड़ा सा वेट होने देते हैं। ये देखिए इसका फ़ैन इतना स्मूथली चलने लगा है। तो फ़ैन में वॉइस आने का, देखिए यहाँ पे कोई वॉइस नहीं आ रही इसमें। और फ़ैन में वॉइस आने का यही एक रीज़न होता है, इसमें डस्ट आ जाती है और इसमें ऑयलिंग कर देते हैं और ये सही हो जाता है। तो अभी मैं इसको वैसे ही जैसे मैंने ओपन किया था इसको बंद करता हूँ डिस्कनेक्ट करके, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ।
देखिए मैंने SMPS का ये सारे स्क्रू कस लिए हैं। अब मैं इसको यहाँ पे कस लूँगा, तो मैं वो कस के नहीं दिखाने वाला हूँ। तो मेरी जो वीडियो का टॉपिक था फ़ैन की वॉइस कैसे सही करें, वो मैंने बता दिया है। आप खुद से भी कर सकते हैं अगर ऐसी प्रॉब्लम हो आपके CPU में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप फ्लैशर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट भी कर दिया करें आप लोग। और हमारा जो कोई भी डाउट हो तो मेरा एक फ्लैशर ड्यूटी का इंस्टाग्राम अकाउंट है, तो वहाँ पे आप फॉलो कर सकते हैं, डायरेक्ट DM कर सकते हैं अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, मैं वहाँ पे रिप्लाई ज़रूर दूंगा। ओके, धन्यवाद।